हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज बज रहे हैं 2। हम ना आज लेट उठे थे। गाइस आज बना है राइस और बनी हम कद्दू की सब्जी। देखिए गाइस हम बनाएंगे अप्पे, जो कि मुझे अच्छे नहीं लगते कद्दू की सब्जी ना। तो गाइस हम अप्पे बना रहे हैं। मैंने इसका मिक्सचर तैयार कर लिया था। अब हम इसका कंटेनर वगैरह रखते हैं, जब बन जाएगा मैं दिखा दूँगी आपको गाइस कैसे बने। गाइस प्रिपरेशन स्टार्ट हो गई। यहाँ पे अप्पे का पैन रख दिया। गाइस मैंने ना इसमें तड़का लगाया था, तभी ये येलो येलो हो गया, पर टेस्टी बहुत बनता है गाइस इसमें तड़का लगा के ना। तो गाइस अब हम डालते हैं इसमें, गाइस ये वाला हम स्पून ले लेंगे, ठीक है गाइस। और इसमें हम डाल देंगे घी। तो गाइस हमने इसमें डाल दिया घी। अब डालेंगे हम, गाइस अंदर ना नाटक चल रहा है ना कृष्ण जी का। तो गाइस बन के रेडी हो चुके हैं, साथ में चटनी। खाते हैं इसको, जब करते हैं हम पूजा पाठ। तो गाइस बज गए थे 7, तो बज ही गए हैं, नहीं सॉरी गाइस 6 बज गए। 7 उसमें दिख रहा था ना, आग गया घड़ी, इसलिए। तो गाइस उसके बाद मैं व्लॉग शूट नहीं कर पाई, क्योंकि उसके बाद कुछ हुआ ही नहीं था। हम लेटे रहे थे, थोड़ी बहुत स्टडी वगैरह कर ली थी। करते हैं पूजा पाठ। गाइस यहाँ पे डिनर की प्रिपरेशन चल रही है। क्या बना है आज? कद्दू की सब्जी है। तो गाइस लंच में कद्दू की सब्जी थी, यही खानी पड़ेगी गाइस। तो बन रही है यहाँ पे रोटी। रोटी दे के गाइस ये तो लड़ने लग जाता। गाइस मम्मी ने यहाँ पे सारा साफ कर लिया। अब हम खाते हैं रोटी। सबसे पहले कर लेंगे कद्दू, थोड़ा सा गाइस कद्दू लेंगे हम। मुझे अच्छा नहीं लगता इतना ना। हमने खाना पीना खा लिया। और मैडम यहाँ पर पता नहीं क्या करिए। अब बनाएंगे हम पान के पत्ते का वही औषधि बनाएंगे। तो गाइस अब हम पहले तो इसमें रख लेंगे हम पानी वगैरह। में दिखाते हैं आपको क्या क्या। गाइस देखिए पक चुका है, तो हम इसको निकाल लेंगे। थोड़ा सा पकने देते हैं इसको, उसके बाद फिर हम डालेंगे इसको डस्ट। फ्लेम बंद कर देते गैस। हम डालते हम इसको छानना होता है ना गैस, तो छाननी देनी पड़ेगी। गाइस एक कटोरी मम्मी की, एक मेरी है, क्योंकि मम्मी को भी जुकाम लग रहा है ना। इसको धो देते गाइस हम। सब दे के आते हैं मम्मी को। ये लो या सहारनपुर के ना बाबा को फेंक के बंद गिरवा पानी गरम, ठीक है गाइस। आपने सुन ही लिया होगा। तो गाइस देते पापा को गर्म पानी हम। पापा ने कहा कि कांच के गिलास में देना। गरम होना पड़ेगा। ये लो। थैंक यू। ओ
क्या है? रील बुलाया उसे बुलाया बोल के दीदा तो गाइस अब पीते हम ये पानी, फिर हम सो जाएंगे पड़े। अगर आपको आज का व्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करना कि आज का व्लॉग कैसा है। गुड नाइट, बाय।